बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ समीर खान और आप देख रहे हैं सुपरमैन पी के चैनल को। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैंने आप लोगों के लिए लाया हुआ है मी मोबाइल पावर 5000i, जिसका नाम है बहुत ही ज़बरदस्त। इसका 5000 बैटरी है। जो लोग ज़्यादा पावर वाला मोबाइल इस्तेमाल करना चाहते हैं वगैरह पहाड़ों की जगहों में जहाँ पर चार्ज की ज़रूरत होते हैं, तो इस तरह की मोबाइल जिन लोगों को ज़रूरत हो वही लोग जो है इसे इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि इसमें बहुत ही खूबी है। ये तकरीबन 7 दिन जो है बैटरी का पावर है, टाइमिंग। तो चलिए दोस्तों, इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। मी मोबाइल नाम है इनका। पावर 5000 mAh बैटरी, डुअल सिम कैमरा, ऑडियो 32 GB सपोर्ट करता है। उर्दू वगैरह की इसमें बहुत सी लैंग्वेज है, इंग्लिश वगैरह है, सब कुछ है। तो ये नया कंपनी है, नया मोबाइल आया हुआ है। माशाल्लाह, बहुत ही ज़बरदस्त मोबाइल देखने को मिलेगा। क्या मोबाइल है। इसका बैटरी टाइमिंग जो है ज़्यादा है, तकरीबन 7 दिन इस तरह का इन्होंने बताया हुआ है, क्योंकि 7 दिन ये जो है इसका बैटरी टाइमिंग है। बहुत ही खूबसूरत मोबाइल है। इनके साथ चार्जर, ये इनका हिस्ट्री है, ये केबल है, और ये इनका जो है वारंटी है। ये इनका बैटरी है, बहुत ही ज़बरदस्त बढ़िया मोबाइल है। वाह, क्या बैटरी है। 5000 mAh बैटरी को अनबॉक्सिंग करते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त मोबाइल है।